अगर आपने लाइफ में कभी बेकिंग नहीं करी तो भी आप ये कुकीज बना सकते हो, बिकॉज दीज आर द सिंपलेस्ट, हेल्थीएस्ट येट द यमीएस्ट कुकीज. These are 100% toddler friendly too, made using just two ingredients in 10 minutes, that too using a microwave. अब इतनी तारीफ सुन ली है तो रेसिपी देख लो. सिर्फ आपको ब्लेंड करने हैं सीडलेस डेट्स एंड आमंड्स. उसके बाद ये क्रम्बली टेक्सचर को आपको कुकीज की शेप देनी है. आई हैव मेड रियली थिन कुकीज और इन्हें माइक्रोवेव करना है 2 से 3 मिनट के लिए. दैट्स इट. ट्रस्ट मी, यू विल लव एंड योर टॉडलर्स विल लव इट इवन मोर.